नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं एसिलाक आरडी टेबलेट क्या काम करती है। इस टेबलेट में ओमेप्राजोल, मैग्नीशियम, डोम्पेरिडोन नाम का फॉर्मूला होता है जो हमारे शरीर में गैस, एसिडिटी, कब्ज या फिर सीने में जलन, पेट में दर्द जैसे कई सारी बीमारियों में इस टेबलेट का उपयोग किया जाता है। यह टेबलेट केडिला कंपनी द्वारा बनाई जाती है और जब भी इस टेबलेट का उपयोग करें डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट के अनुसार ही करें। और वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।